Hello, Assalamu alaikum everyone. So this is Nazia Khan, Head Corporate Communications, Yoga Club Pakistan and Management Hub. And today I'm here again at Cafe Khudi with another amazing episode of Coffee with CEO. And today's episode is super amazing because the industry which we'll be doing today is the industry which we'll be doing first time ever in our book. We are done with the 10 editions of the book, 100 performance, 9 editions of the book, 100 performing CEOs and companies of Pakistan, and we have never touched any jeweler. So thank you, Haroon Sharif, for coming today to Cafe Khudi for this session. Thank you so much for inviting. You're welcome. We are so glad to have you here. No, it's all pleasure, it's all mine. Thank you so much for having me. Tell us the jewelers as an industry. ये jewelers की industry कैसी होती है भाई? वैसे तो सुनते ही there are gold coins glittering in my eyes and all I can imagine is the gold everywhere with diamonds and emeralds. तो दुनिया कैसी है, industry कैसी है ये? MashaAllah, I can say that alhamdulillah is so not there's nothing new to the industry. सारी पुरानी oldest industry है ये. The markets have been the oldest markets. जो हमारा सबसे जो old market है एक सुहा बाजार की जो शालम market के अंदर आती जहाँ हमारी main branch है. वहाँ से सारा का सारा business start हुआ है कि the people, all the jewelers which I have been coming to the main markets now. They have at one point सबकी main branches वहाँ पे रहे हुए हैं. And the industry is amazing. मतलब देखिए ना कि jewellery जो जेवर है वो एक खूबसूरत चीज है. अच्छा. सबके पहनने के लिए वो पहन के ही आप ज़्यादा enhanced मज़ीद फील करते हैं. luxurious फील करते हैं. plus it's not only as an item but also as an asset. as an asset too. and not ऐसे कि आपने वो पहन लिया और फिर कभी use नहीं करना. jewellery pieces have been going on into the families for so many generations. हाँ, yes, they passed it on. अभी भी हमारे पास कितनी चीजें ऐसी आती हैं, which people come and tell us के ये हमारी great grandmother का एक set है, five generations back. recently I received a stone from a client जो उनके grandfather का था बहुत पहले का. when I looked at it, it was easily around more than at least 70, 80, 200 years old stone. It was a sapphire. And you can it was this big. It? No, we cannot direct it. Of course, we have to send it to the certification. Oh. When I sent it to the certification, I was told that it's that old. And people keep all these things, our product, as assets. You can wear them. You can enjoy them. Watch them. It's also. And then, inshallah, in time, you send it, give it to your daughter, your daughter-in-laws, and they take it into the family. कि हमारे पास ये एक piece इतनी देर का पड़ा हुआ. तो यार, the jewellery business is, alhamdulillah, I can say, we have been in this more than 60 years now. My grandfather started this in 1968. It's one of the mashallah, बड़ा मज़े का, बड़ा अच्छा, I can say कि it's a business. And everyone likes gold to wear, to keep. तो वो तो लगता ही है. सोना के कॉइन्स भी बनते हैं हमारे, लेकिन वो सिर्फ वो फिर ज़्यादातर इस तरह जैसे कि यू टेल योर नेम कि मिस नाजिया वी मेक अ कॉइन एंड वी राइट योर नेम ऑन इट एंड या वी कैन कीप दैट ऑफ कोर्स वो तो सारा का सारा हो गई. तो ये सारी कितनी चीज़ें होती रहती हैं इंडस्ट्री के अंदर. इट्स वन ऑफ द वेरी नाइस ओल्ड इंडस्ट्रीज ऑफ द वर्ल्ड आई कैन से कि दुनिया के अंदर भी गोल्ड अभी का तो नहीं है. लाइक जो जितने भी एम्परर्स हैं रूलर्स हैं उनके पास भी गोल्ड ही निकलता था एंड द फर्स्ट कॉइन्स वर मेड ऑफ गोल्ड. तो आप ये समझ लें कि ये व्हेन द ट्रेड स्टार्टेड इट वाज स्टार्टेड विद द गोल्ड. जब दुनिया जब स्टार्ट हुई थी तब भी ट्रेड गोल्ड से स्टार्ट हुई. ट्रेड वाज डन बाय गोल्ड. और कभी भी लाइफ में जो ब्रेक होता है गोल्ड का वो पूरी दुनिया में ट्रेडेबल होता है. वेयर द मनी इज नॉट बीइंग इनटू डन द दैट ब्रेक will be traded as the mode of payment. Yes. तो उन सारी चीजों में तो वो आता रहती है सारी चीजें. अच्छा, so you told all this was the about your product, the gold which you're selling now. I want to ask you about the industry in general, ना कि इसके क्या industry की क्या perspective है कि as in it's you can see the growth in industry or decline hua hai industry mein. how it is overall. to alhamdulillah what I can see ki zyada tar jo markets hain jo zyada hi ho rahe hain, matlab rate has been going a lot.
Okay. The gold rate has been boosting in Pakistan. All the time it's but like it's we can see the gold का rate बढ़ गया. बिल्कुल बिल्कुल वो हम लोग सारी ज़िंदगी यही सुनते रहे हैं कि बस ये बढ़ता ही रहे. बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है, कभी वापस नीचे नहीं आता. लेकिन माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हैं हर कोई ग्रो कर रहा है इस इंडस्ट्री के अंदर. ऐसे वी हैड वन ब्रांच 5 years ago, अल्हम्दुलिल्लाह नाउ वी हैव 3 branches, वी हैव 3 outlets इन लाहौर. एंड इसी तरह और बहुत मैं देखता हूँ जो ज्वेलर्स हैं उन्होंने भी एक के बजाय और ओपन की हुई. यस मिक्स एंड मैच, मिक्स एंड मैच इज एवरीवेयर, बट देर इज ऑफकोर्स मैं कह रहा हूँ कि एवरीवन वांट्स गोल्ड. कि गोल्ड की एक चीज़ तो है कि वो आप छोड़ नहीं सकते, आपका एसेट भी है, आपका ऑर्नामेंट भी है, और आपकी आगे जनरेशन भी पास ऑन करके उसको लेगेसी भी है. आप ये समझ लीजिए. सो इट्स अ ग्रोइंग इंडस्ट्री माशाल्लाह. आई कैन से कि जितने भी मैं देख रहा हूँ ब्रांड्स हमारी फील्ड के अंदर, वो ज़्यादा ही ब्रांचेज ओपन कर रहे हैं डिफरेंट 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 एरियाज. तो आई होप कि ये और ग्रो करता रहे और ज़्यादा से ज़्यादा और रेट भी बढ़ता रहे या ग्रो करता रहे. मतलब वो तो एक ऐसी चीज़ है कि इसने रुकना कभी नहीं है. हम लोग जब भी सुनते हैं अपने बड़ों से, अगर पूछते हैं कि हुआ हैज़बिन देयर लाइक इन 60s पहले माई ग्रैंड फादर एंड एवरीवन, तो दे गो लाइक कि हमने ये सारी ज़िंदगी इसको बढ़ते ही देखा. तो अभी भी आप देखें कि ये कभी नीचे भी जब आता है तो बहुत नीचे नहीं आता, बस थोड़ा सा नीचे आके एंड देन इट गोज बैक. क्योंकि ये एज अ मोड ऑफ ट्रांजेक्शन इट हैज़ बीन यूज अलॉट इंटरनेशनली. अलॉट ऑफ कंट्रीज हैव बीन चेंजिंग देयर एसेट्स इनटू गोल्ड नाउ. आई हर्ड जितनी चीज़ों का हम लोग सुन रहे होते हैं. लेकिन ओवरऑल जो मैं देख रहा हूँ या जो मैं सुनता हूँ अपनी पर्सनली अपने काम के बारे में, अपनी इंडस्ट्री के बारे में, तो द पीपल हैव बीन माशाल्लाह ग्रोइंग. टेल अस द टैबू. मतलब हमारे यहाँ एक ही टैबू समझा जाता है, या बल्कि शायद जनरली है भी ऐसा, कि हमारे यहाँ जो गोल्ड इंडस्ट्री है या जो ज्वेलर्स हैं पिछली जनरेशन भी और अपकमिंग जनरेशन भी, देर आर वेरी फ्यू इन द न्यू जनरेशन हु आर मोर एजुकेटेड और हु आर ब्रिंगिंग सिस्टम्स इनटू द इंडस्ट्री, हु आर फॉलोइंग स्टैंडर्ड्स और हु आर टेकिंग द बिजनेस एज एन एज इन द अदर्स आर टेकिंग बिजनेस प्रॉपरली. ऐसा है, वही दुकानों वाला सिस्टम है. इफ देयर आर 100 बिजनेसेस ऑफ ज्वेलर्स, तो उसमें से 80-90% तो वही सुहे बाजार में दुकानों की तरह पे ही चला रहे हैं. देयर आर ओनली 10 ब्रांड्स ऑफ 15 ज्वेलर्स हु आर द ब्रांड हियर इन पाकिस्तान. क्या ऐसे ही है और एम आई रॉन्ग? नो, अब आई हैव बीन सीइंग कि ऑफ कोर्स बाय टाइम बाय जनरेशन द वर्ल्ड चेंजेस. फिर जाहिर बात है कि जैसे आपका माहौल, आपके हालात, मामला जैसे बदलते हैं कंट्री के, जिस तरह कंज्यूमर जब होते हैं उसी तरह का आपका रिटेल होता है. तो विद टाइम माशाल्लाह एवरीवन, जितने भी पुराने ज्वेलर्स हैं या फिर जो भी काम कर रहे हैं, अब जैसे अभी वही बात के 5 years पहले वी हैव ओनली होलसेल ब्रांच, नाउ वी इनटू 2 retails आल्सो अल्हम्दुलिल्लाह. सो आप समझ लें कि विद टाइम, विद पैसेज ऑफ टाइम एंड विद द चेंज इन डिजाइन, द चेंज इन द बायर्स, इट्स नॉट ओनली अबाउट यू एंड 10 मोर ब्रांड्स लाइक यू. आई एम टॉकिंग अबाउट इन जनरल इन इंडस्ट्री. इजंट इट लाइक दैट 80% और 90% ऑफ द ज्वेलर दे आर स्टिल द ओल्ड स्कूल या नहीं? अभी काफी, आई डोंट से 80%, 80% इज अ वेरी बिग रेशियो. बहुत कम होगा कि अगर जो अभी पुराने खाते हैं, बहुत कम आई वुड से. ज़्यादा ऑफ़ कोर्स न्यू जनरेशन के साथ साथ जो न्यू आगे सीईओज उनके आ रहे हैं जो अपने फैमिली बिजनेस को इनहेरिट कर रहे हैं, तो वो माशाल्लाह हर कोई एक ड्रास्टिक चेंज के साथ साथ काम कर रहे हैं. जैसे जैसे टाइम के साथ साथ आपकी जैसे इंफॉर्मेशन, आपकी नॉलेज इन्हांस करती है, आपकी अवेयरनेस बढ़ती है, उस तरह ऑटोमेटिकली आप चेंज लाना स्टार्ट हो जाते हैं. सो 80% तो ज़्यादा रेशो होगा. कुछ चर्चा पहले तक मे बी एक नॉर्मल स्टाइल चल रहा था, बट नाउ अल्हम्दुलिल्लाह आई थिंक एवरीवन हैज अगेन अकॉर्डिंग टू द टाइम एंड एवरीथिंग द थिंग्स हैव बीन चेंजिंग. एज एन एंटरप्रेन्योर, इज दिस इंडस्ट्री वेरी रिस्की? इट्स रिस्की इन अ वे के वी कैन नॉट कैरी आवर प्रोडक्ट इन आवर कार्स विदाउट इन दैट वे, दैट इन दैट वे इट्स वेरी रिस्की. Yes, हमारा प्रोडक्ट, how much security do you pay for everything? No, वो तो फिर बहुत ज़्यादा चीज़ों, I'm just telling you this के in a risk way के the first thing which is required to have this product is security. वही वाली बात के ये नहीं हो सकता कि मैंने अपनी गाड़ी के अंदर रख के and I'm roaming around. एक risk है कि as a security point of view तो वो तो एक रहता है product का, because it's direct cash.
इट्स नॉट लाइक कि आपको ये लेके कहीं सेल करने की जरूरत नहीं, आप जस्ट लेके यू कैन ट्रेड इट, यू कैन गो एंड यू कैन बाय एनीथिंग एल्स एंड यू कैन ट्रेड इट विद योर, इफ यू वेयरिंग अ रिंग, यू वेयरिंग माशाल्लाह वेरी नाइस बैंगल्स, फॉर एग्जांपल गो एनीवेयर एंड यू गिव दोस एंड यू कैन ट्रेड इट टू एनीवन. तो ये तो ये भी नहीं होता कि आपको कुछ इसका कोई लंबा प्रोसेस है. तो रिस्क ऑफ सिक्योरिटी इज देयर. अदर देन दैट आई डोंट थिंक देयर इज रिस्क, बिकॉज जब आपको पता है कि आपका प्रोडक्ट पड़ा हुआ एंड माशाल्लाह बैठे बैठे ही इसने ग्रो ही मतलब बढ़ना ही है, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह उसका रिस्क तो नहीं, आई डोंट थिंक रहता कोई कि हम लोग कहेंगे कोई लॉस रिस्क या उस तरह आता है. और मुझे तो अक्सर जब क्लाइंट्स आते हैं तो यही कहते हैं कि भाई हमें ये पता है कि आप जूलियस को बिल्कुल नुकसान नहीं होता. तो वो आई थिंक इंशाल्लाह बस एक सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से तो रिस्क इन्वॉल्व है. या फिर आप अगर ट्रांसैक्शंस कर रहे हैं उसमें जो माइनर रिस्क होते हैं वो होते हैं, और अदर देन दैट कोई सिवियर I don't think it is. Tell me three international gold or luxurious jewelry brand you look you think high of. I really like Graf. Graf is very nice. Graf is in based in England. Basically, they are in diamonds. Okay. So they. So you do diamonds too? Yes, we are into diamonds also. We are gold, diamonds, diamond polki, any kind of jewelry. Alhamdulillah, you'll find it in any of our outlets. हमारे आप सुहे बाजार से लेकर डिफेंस में या वी हैव वन इन एम्पोरियम मॉल, वाइड रेंज ऑफ एनीथिंग और एनीथिंग यू कैन आस्क फॉर, द सत लोड़ो से लेकर सिंपल स्मॉल पेंडेंट्स और द वेरी फैशनेबल न्यू ट्रेंडी ज्वेलरी, एनी ट्रेंडिंगनेस वी आर लुकिंग फॉर, द मिनिमलिस्ट व्हिच इज इन. आप आई ऑलवेज से के जो भी एक चीज होती है यू शुड बी वेयरिंग इट ऑल द टाइम. तो फ्रॉम अ सिंगल पेंडेंट टिल एनीथिंग जो पुराने वक्तों में भी आते थे जो हम अभी देखते हैं विद ऑल द पर्ल्स एंड एवरीथिंग, तो अल्हम्दुलिल्लाह एवरीथिंग इज अवेलेबल. ह्यूज वैरायटी. यस, वी कैन से आई डोंट नो अबाउट ह्यूज वैरायटी, वी हैव अ वाइड रेंज ऑफ कलेक्शन. आई कैन से कि जो होलसेल वाली ब्रांच है उसमें होलसेल वाली चीजें पड़ी होती हैं. एवरी आवर ब्रांच हैज द वैरायटी ऑफ इट्स ओन लोकेशन, लाइक एज पर डिमांड, एज पर डिमांड और एज पर पब्लिक, एज पर डिमांड. I was telling you, Graf, I have been seeing since a very long time period. Okay. So they're beautiful jewelers in diamonds. Okay. And then there is one. अगर आप ले लें इनको, काफी पुराने आते हैं. They are not that famous. Okay. It's Buccellati Milan. Okay, Milan. Buccellati एक brand है Milan का. Milan, I know. Italy, I know. Okay. So it's not a very very famous brand, but their jewelry pieces, it's very beautiful. मतलब कभी कभी वो आप पीस देखते हैं एंड यू डोंट बिलीव इट कि इतना खूबसूरत पीस भी आपने बनाया है. इन द डील इन गोल्ड और इन मिक्स मिक्स इट्स मिक्स ओके दैट्स गोल्ड एंड डायमंड्स मिक्स एंड आई विल आल्सो टेल यू कि अगर आप उनका इंस्टाग्राम पेज देखें, इट्स नॉट द फेमस, यू लव द ज्वेलरी सीरियसली. सो कैन यू रिपीट द नेम? Buccellati मेरे ख्याल से प्रोनाउंस होगा, इट्स इटालियन ब्रांड. ओके, सो आई थिंक इट्स प्रोनाउंस दैट वे. एंड द थर्ड वन? थर्ड वन आई कैन से कि और भी इंडियन ब्रांड्स काफ़ी ज़्यादा चलते रहते हैं. ब्रांड्स नहीं, लेकिन जो एक क्राफ्ट्समैनशिप होती है, वो दैट्स वेरी इम्पोर्टेंट. सो वेन एवर आई विजिटेड दुबई कर लें या फिर कतर की कोई जगहों पर आई गॉन, तो बिग द ब्रांड्स एक्सेप्ट ब्रांड्स ऑफ पीपल हु ओन वर्कशॉप्स. आई हैव विजिटेड द वर्कशॉप्स लाइक अंदर जाके, लाइक मोस्ट प्रॉब्ली ओनली द ज्वेलर्स कैन गो अंदर जाकर देख. कुछ कुछ पीसेज आप देखते हैं विच आर नॉट ब्रांडेड, विच आर नॉट स्टैम्प्ड, जिसको आप बोलें कि ये स्टैम्प हुआ हुआ है, फलां का है, फलां का है. वो जब हम लोग और लेके आते हैं तो वो फिर हमारा हो जाता है, तो उस तरह हो जाता है. लेकिन जो ब्यूटिफुल पीसेज हो गए, मैंने एक, मुझे याद है एक बार आई हैव सीन कड़ा जब तो सोलो वो देखे थे कि उसमें बिल्कुल एलिफेंट का फेस बना हुआ था. वेरी ब्यूटिफुल. अब वो किसी ब्रांड या किसी कंपनी नेम में नहीं थी, नॉर्मल वर्कशॉप इन एग्जैक्टली अब्रॉड. ऑफ कोर्स गोल्ड एंड डायमंड्स, गोल्ड फुल गोल्ड था वो. एंड व्हेन आई सॉ दैट पीपल वाज सो प्रिटी, या आई वाज लाइक यार नो दिस इज वेरी नाइस, वी शुड बी टेकन टू आवर कंट्री. तो उस संग संग काफ़ी आप समझ लें कि जो जिनकी इतने फेमस ब्रांड्स नहीं है लेकिन उनकी ज्वेलरी पीसेज, उनकी जो क्राफ्ट्समैनशिप है वो बहुत हाई क्वालिटी की. सो यस, वी आर टॉकिंग अबाउट क्राफ्ट्समैनशिप, सो टेल अस द क्वालिटी ऑफ लेबर हियर. Over here, the labor quality, of course, there are like a lot of qualities. Okay. Her quality, different level pe charge hoti hai. Theek hai. Lekin, mashallah. Then you have to train them? No. We don't have to train them. They're already trained. Matlab samajhne ki jitne bhi jo labor hote hain, ye to unko pehle hi kaam sara karna aata hai. Theek hai. The labor, the craftsmen who make jewelry.
बिकॉज मोस्टली ज्वेलरी पाकिस्तान इज मेड बाय हैंड एंड हैंडमेड बहुत होती है, मशीनरीज भी यूज होती है, लेकिन मशीनरीज आर यूज इन अ बिगर पिक्चर अब्रॉड. ओवर हियर आई हैव सीन द वर्कशॉप्स जो ऑफ कोर्स मशीन्स आर यूज्ड, लेकिन यहाँ के हमारे बहुत बारीकी से काम करते हैं, कुछ कुछ तो बड़ा अच्छा बड़ा फाइन क्वालिटी का काम निकलता है. इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम व्हेन यू विजिट आवर आउटलेट्स आई विल शो यू 2-3 पीसेस, तो बिल्कुल यू विल सी ऑल द फ्लोरल वर्क डन ऑन अ कड़ा. Oh. कि ऐसा लगता है कि यू आर वेयरिंग फ्लावर्स, यू वेयरिंग अ बिग रोज ऑन योर रिस्ट. या सो आई विल इंशाल्लाह व्हाट्सएप यू आल्सो द वीडियो, इट लुक्स वेरी नाइस. तो वो भी एक है. सो इफ यू वांट टू इंक्रीज योर प्रोडक्ट लाइन इन फ्यूचर, इंशाल्लाह व्हाट वुड यू बी एडिंग अप? Lots, because I see ke in my, ever since I have moved to DHA outlet, yahan pe, to har jagah different demand. Definitely. I think big demand in diamonds. Okay. Diamond jewelry. Alhamdulillah, we already, but you're saying more adding up. More adding up, aap samajhne ke it's a jewelry piece. Variety ke andar. I personally think ke pehle diamond ki awareness the concept jo hai, because it's not diamond is like a, not only a again ornament, it's like an asset and an investment. I'm thinking what I think of when I see my business, ki we the Pakistan and the Lahore, I can say there's a good demand of diamond jewelry. Oh, people love so we diamonds. Should be adding more diamonds. Mm. Because the new brides, even I tell the new brides jo aati hai mere outlet pe ki aapne jo wo lena hai jo aapke main 2 days hain, you can have a big set necklace, whatever necklace. Yes, whatever you want to wear as bridal with all the ornaments on the head, but after that they get diamonds on a daily basic wearing things. So I would think I'll be adding more diamonds to my collection. Except this jewelry, would you be adding something else? There are lots of international brands who do add more products into their product line. Cartier. I hope we can enhance that. दिल तो यही होता है कि एक बार समवन क्लाइंट कम्स इन तो वो ब्राइडल जोड़े से लेकर अपना सारा कुछ दे गेट इट फ्रॉम द हारूस ज्वेलर्स. एग्जैक्टली, अगर उसकी आप एनहांसमेंट पे जाएं तो देयर आर सो मेनी थिंग्स रिलेटेड टू द वेडिंग, देयर क्लोथ्स एंड देयर इज मेकअप एंड देयर इज लाइक फोटोग्राफी. मैं आपसे वही कह रहा हूँ ना कि अगर आप उस तरह की एनहांसमेंट में देखें कि व्हाट आई थिंक ऑफ, तो उस तरह तो वही बात की ब्राइड हारूस ज्वेलर्स के अंदर आ गई है. यस, फ्रॉम होल्डिंग अ क्लच ऑन हर हैंड्स and a branded one from heels, मतलब yes anything. मैं अब देख रहा था कि पिछले दिनों there are a lot of jewelers in Dubai who I've been talking to, they have been keeping brands like your Birkins, everyone in their outlets and the brides are getting it. कि वो अपने bridal के अलावा उन्हें वो चीजें भी चाहिए होती हैं. The expensive jewelry, they easily can afford a good shoe and a good bag. Inshallah, and they are all the time, because this is what I have seen that they are calling their friends up to bring something from US, from Dubai. Exactly. So why not to give them one window solution? But there's a friend of mine, so she was saying कि why don't you keep the same thing? कुछ ऐसी नीश चीज़ें जैसे जूडिथ लीबर होता है या बर्किन्स हैं या केलीज, कीप दिस ऑल्सो लाइक ऑशर स्किन एंड ऑल. सो अगेन एक लग्जरी जब आपका एक प्लेटफॉर्म होता है ना, बिकॉज गोल्ड कम्स इनटू अ लग्जरी. यस, व्हेन समवन इज कमिंग टू बाय दैट, उधर जो आप इंशाल्लाह एक ऑफर कर सकते हैं एक अच्छे सर्टिफिकेशन के साथ. So I think there's a good demand of that also. Okay, once the bride walks in and she knows कि हाँ वो सामने Birkin पड़ा हुआ है, I'm sure she'll be asking for it. सब लोग चीजें तो करते हैं. Where do you see Harun Sharif Jewelers 5 years down the road? That is only I say कि तो I can hope to see it not on the road as much as it can go on the sky. So inshallah I'm hoping to open like I told you, we have 3 outlets now and. I'm hoping in the next 5 years I'll be opening 5 more. Inshallah. I'll be hoping that. Baki, best of luck for that. Baki be no. The next question is a bit more interesting. Yeah. 5 साल पहले हमें किसी Harun Sharif jeweler का नहीं पता था. 7 साल पहले. बिल्कुल बिल्कुल. One fine day and now Harun Sharif jeweler is everywhere. मतलब the markers and in the billboards and lots of people are speaking up about Harun Sharif jewelers.
ये क्या हुआ एकदम से कहाँ से गया? आई नो अबाउट योर आउटलेट इन सुवा बाजार एंड ऑल, बट एकदम द ब्रांड केम अप ना. आई आई एम टेलिंग यू बिकॉज़ आई लाइक आई टोल्ड यू वी हैव बीन इन बिजनेस सिंस 1968. सो वी द सिंस डे 1 वी हैव बीन होलसेलर्स. हम रिटेल में नहीं थे कभी. माई फादर, माई ग्रैंड फादर, इवन माई अदर फैमिली, एवरी वन इज इन होल सेल. तो वेन आई केम बैक फ्राम माई स्टडीज आई वेंट आई गॉन टू शोएफात से मैं चला गया. आई वॉज 17 वन आई लेफ्ट पाकिस्तान. तो वही बात, जब वन यू नॉट हेयर तो आप साल में एक बार आ जाते हो, दैट्स इट. कभी कभी तो ये भी हुआ कि टू ईयर्स नहीं उस तरह हुआ वापस आना. वन आई केम बैक आफ्टर माई वेडिंग आई वॉज लाइक 24. I came back for 6 years. So went to my main branch, started working with my father. So when I went there, things were pretty fine. MashaAllah, branch was completely fine. My father was and very. And everything was coming in all well. Yeah, everything was going well. There was I was. But thinking, you were not well. Yeah, I was thinking. I was like, yeah, MashaAllah, this is going well. So why we can okay make that better? That's good. I have worked 1 year in that outlet, in my father's outlet. But that was not उसके बाद नो आई ट्राई टू डू वॉज मी जो मैं कर सकता था वहाँ पे वो कर रहा था. बट अगेन वो एक वो नहीं होती, सेटिस्फैक्शन नहीं आ रही थी कि नहीं यार मुझे लगता है कि और किया जा सकता है. सो माई फैमिली, माई फादर, मदर, बोथ ऑफ देम दे हैव बीन सुपर सपोर्टिव. माई वाइफ शी हैज बीन सुपर सपोर्टिव टू मी ऑल्सो. सो वन डे आई वॉक टू माई फादर, आई एम लाइक कि ये तब ये ओपन हो रहा था इम्पोरियम मॉल, तो मुझे मॉल्स में जाने की बड़ी आदत हो गई हुई थी व्हेन आई वाज नॉट हियर. सो आई आज थे मैं कि मैंने मॉल में रिटेल ओपन करना है. सो ही सेड माई फादर द फर्स्ट थिंग इज सेड के अभी जाओ एंड गेट एन आउटलेट राइट नाउ. सो आई लिटरली आई स्पोक टू हिम ऑन द फोन. मैं ऑफिस बैठा हुआ था सुहे बाजार में, तो आई उधर अपने मेन ब्रांच में. तो मैंने उनको कॉल की तो उन्होंने बड़े आराम से कहा कि अभी उठो और अभी ही जाओ और ले लो, गेट इट राइट नाउ. आई केम टू देम एंड उन्होंने बहुत अच्छा डील किया, रिस्पॉन्स दिया. एंड आई वॉज द आई एम द स्टिल द ओनली जूलर इन एम्पोरियम मॉल. सो वेन आई वेंट तो उन्होंने भी वो भी थोड़े हुए कि आप ज्वेलरी ओपन करना चाह रहे हैं तो आप कर लेंगे. मैं कह जी जी इंशाल्लाह सब कर लेंगे. तो अगर आप मेरा एम्पोरियम वॉल और आउटलेट विजिट करें, सो आई मेड इट लाइक अ बुटीक स्टोर. इट्स लाइक ऑल ग्रीक थीम एंड नो काउंटर्स, इट्स लाइक प्रॉपर टेबल्स. तो काफ़ी मैंने डिफरेंट फील में वो ओपन की थी. तो मैंने ओपन दैट ऑफ कोर्स व्हेन यू कम इनटू रिटेल, अब आपका मोड ऑफ बिजनेस डिफरेंट हो जाता है. होलसेल तो डिफरेंट चीज़ है क्योंकि होलसेल में आपके पास ज्वेलर्स आते हैं. अल्हम्दुलिल्लाह आई कैन से कि पूरे पाकिस्तान से तो ज्वेलर्स आते हैं हु कम एंड बाय फ्रॉम अस एंड देन दे रिटेल इट. अब आप रिटेल में आते हो बिकॉज यू हैव टू कैप्चर द मार्केट. आप सब लोग जो हैं तो यू वोंट कम टू सुहे बाजार, बट इन ऑर्डर फॉर यू टू कम, फिर आपको पता है ये जो एडवर्टीजमेंट है. When I went to my uni, तो marketing 201 जो course था मेरा first lecture था, तो हमारा professor came in, very nice professor. He said के even if you're a billionaire, but if you do not market, you do not exist. Definitely, nobody knows you. अब जब मैं आया तो all I started doing was जितनी marketing जो जो कर सकते and it has paid off. मतलब माशाल्लाह आपने मुझे बुलाया हुआ है अभी, तो I can say Alhamdulillah. Everybody knows Harun Sharif Jeweler. I can say that. So Alhamdulillah. But see, when your parents and your wife send you to this, जैसे कहते हैं ना चौका चौंध वाली glitter life में, तुम्हें डर नहीं लगा कि हमने अपना young प्यारा सा मतलब you know you. Thank you so much. Again the question which is my हमने एक दिन जियो के साथ वाले में से लिया हुआ है. आप खूबसूरत हैं, आप बिलियनियर हैं, आप ज्वेलरी बिजनेस में हैं, तो फिर आपने आप इश्क किए या मोहब्बत की या मोहब्बत की? अल्हम्दुलिल्लाह आई कैन से कि 21 की एज में 2 दिसंबर 2012 मेरा निकाह हुआ था. तो दैट टाइम मोहब्बत हो गई थी और उसके बाद अभी 19 के साथ बार बार मोहब्बतें होती रहती हैं. तो आई कैन से कि अल्हम्दुलिल्लाह कि आई हैव बीन फॉलिंग इन लव विद द वाइफ ओवर एंड ओवर अगेन. So I can और कुछ ऐसा तो नहीं होता यहाँ उनको गुस्सा आया और एक सोने का कंगन चला गया, यहाँ वो नाराज हुई तो दो जड़ाव हार चले गए. मतलब that must be the advantage of being a wife of a ये advantage of a wife, that's true.
बट व्हेन आई गॉट मैरिड मेरे साथ डिफरेंट होता है कि व्हेन मैं जब हमारी शादी हुई तो आई टोल्ड हर कि आई डोंट एक्सपेक्ट ज्वेलरी एज अ गिफ्ट फ्रॉम मी बिकॉज दैट्स ऑलरेडी आपका घर का है तो वो आप ना एक्सपेक्ट करना. तो बस ये होता है कभी अगर खफा हो जाती है नाराजगी तो नहीं, अगर थोड़ी कभी खफा हो जाए तो बस यही पता चलता है कि अभी ट्रैवल होने लगा कहीं ना कहीं पर. तो वही वाली चीजें जो आप कह रही है चीजें ब्रांड की मुझे रखनी चाहिए अपने आउटलेट के अंदर ब्राइड को सेल करने के लिए. हाँ, वो चीजें वो चीजें वो लेके आ रही है. वो तो उनके पास इसलिए ना ज्वेलरी नहीं होते ना पीसेस, देयर ऑल द अदर पीसेस व्हाट शी लाइक्स, द बैग एंड शूज एंड सो हाउ नाउ यू आई थिंक सो नाउ यू मतलब दिस इंडस्ट्री इज लिंक्ड विद फैशन अ लॉट नाउ. अब कितने ज्यादा ऐसे खूबसूरत पीसेस बन रहे हैं. मैं अक्सर दूसरे बाकी पीसेस वगैरह देखता हूँ तो बड़ा अच्छी तरह पोर्ट्रे हुए होते हैं, बड़ा मजा आता है देख के शूट्स वगैरह की यार ये बड़ा स्टाइलिश वे में. अब देखिए ना कि जितने भी फैशन डिजाइनर्स हैं, क्लोथ डिजाइनर्स हैं, अ ब्राइड ब्राइडल इज नॉट कंप्लीट without jewelry. With zibber. It looks totally incomplete. So exactly. So even it a bride looks a bit complete without makeup. Yeah. वो थोड़ा सा आप हल्का फुल्का करके without but without jewelry. कुछ ornaments तो होने चाहिए. अब आप देखिए ना कि कितने ज़्यादा fashion designers हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह jewelers हैं, सारे दे collaborate कर रहे हैं दूसरे के साथ कि someone is doing clothes and the jewelry is being done. So of course it's very fashionable. And not only अब वही ना कि बड़े बड़े पीसेस के अलावा आपका और पीसेस भी तो हैं, कितनी रिंग्स होती हैं, कितने इयररिंग्स होते हैं जो बहुत स्टाइलिश लगते हैं. एंड आई सी अ लॉट ऑफ क्लाइंट्स, आई गेट टू मीट अ लॉट ऑफ वुमेन जो माशाल्लाह बहुत खूबसूरत ज्वेलरी पसंद करती हैं, नॉट जस्ट टू वेयर ऑन अ डेली बेसिस लाइक फैशनेबली. ऑफ कोर्स इज लिंक्ड टू आई पर्सनली थिंक गोल्ड ज्वेलरी इज लिंक्ड टू एवरीथिंग. डीलिंग कस्टमर्स मस्ट बी वेरी डिफिकल्ट इन दिस. I don't find it difficult because when I start dealing any of the clients, so I personally, when I started this my outlet in Emporium Mall alone, so I was asked कि यार तुमने ये बहुत different बनाई हुई है, counters नहीं है, बिल्कुल tables पड़े हुए हैं. And I was I remember when I opened Emporium Mall, so I was 24 मतलब 24 का हुआ था मैं 24 साल का. तो मुझे उन्होंने कहा कि क्या मतलब क्या feel करते हो, मैंने कहा I want my clients anyone who come to feel के हम jeweler पे नहीं आए हुए, हम अपने ही घर बैठे हुए हैं, we are sitting at home in our lounge having best coffee and looking at the most beautiful pieces. jewelry pieces relaxed and feeling like home and then we can easily select like yes, this yes. or even, that okay. even when any of the clients come the first thing I go like hey, ma'am aapne matlab I would tell you ki you have coffee no pressure ha pressure to hai hi nahi balki unko mere bhi zyada hota hai ji aap aaram se kare. Because it's not a business ki I sell once and then I don't get to see her again. Hum bilkul ek family terms mein long term businesses ka ek relationship ka aap samjhein ki you come to my outlet you coming to make a relationship. Lagging customers to aate hain. Ha, alhamdulillah. No, alhamdulillah. Any incidents that was too nagging for you? No, nothing at all. Alhamdulillah. Achha. मैं हमेशा एक बात करता हूँ कि अल्लाह ताला ने शुरू से डे वन से जब से आई बिन वर्किंग नॉट दैट लॉन्ग नाउ इट्स आई बिन 4.5 years सिंस आई बिन वर्किंग अलोन. तो अल्हम्दुलिल्लाह जब भी मिलवाए बेशक वो मेरे सप्लायर्स हैं, बेशक वो एडवर्टीजमेंट्स के अंदर हैं या फिर क्लाइंट्स हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आई हैव ऑलवेज हैड अ वेरी गुड एक्सपीरियंस. मेरा कभी भी कोई ऐसा एक्सपीरियंस नहीं है जो आई कैन से कि नहीं यार ये ठीक है. मिक्स एंड मैच एवरीवेयर, कभी कभी मिसकंसेप्शन हो जाती है बट आई कैन से जब भी मिलवाया अच्छे लोगों से मिलवाया. मैं ये कह सकता हूं सोना इतना गोल्ड इतना डायमंड देख के खवातीन तो बहुत ज्यादा इंक्लाइंड होती होंगी, फिर क्या करते होंगे? मैंने कभी वैसे ऑनेस्टली ऐसा नहीं फील किया. अच्छा रियली सो? कभी कभी फील नहीं किया कि कोई इंक्लाइंड हो रहा. बट सुना एंड देन यू आर इन फैशन वर्ल्ड एंड ऑल ग्लिटर एंड ग्लैम. नहीं नहीं अल्हम्दुलिल्लाह बट नहीं आई हैव नेवर फेल्ट लाइक दैट. मुझे कभी फील नहीं हुआ कि कोई इस तरह की किसी चीज से कोई. अच्छा ऐसा कुछ नहीं है? नहीं नहीं. बट दैट मींस योर पर्सनालिटी इज लाइक दैट, यू कीप पीपल इंटरेस्टेड. नो आई डोंट नो द अबाउट दैट. आई ट्राई टू मेक एवरीवन एज मच कंफर्टेबल एज आई कैन इन व्हेन आई एम अराउंड. क्योंकि जाहिर बात है सोना बेचना है आपको तो आप कंफर्टेबल होंगी तभी इतना महंगा प्रोडक्ट खरीदेंगी आप. तो जाहिर बात है कि मेरा प्रोडक्ट ऐसे कि आई ट्राई टू मेक श्योर कि माय क्लाइंट्स और एनीवन हु आई गेट टू मीट आई ट्राई टू यू नो कम्युनिकेट विद देम दैट वे कि आपने कंफर्टेबल रहना है. कि इवन व्हेन द क्लाइंट्स कम टू
अक्सर कोई ना कोई बात करते करते कोई मजाक या उस तरह हो रहा होता I feel that way कि कोई अगर मेरे आसपास बैठा है तो वो बिल्कुल किसी तरह किसी घुटन में या किसी टेंशन में नहीं बैठा। टू ब्रांचेस तो आप हर वक्त तो क्या आपका स्टाफ भी ऐसे ही आपने ट्रेन किया है? मेरा जो बिकॉज आई हैव टू बी इन डीएचओ ऑल द टाइम सुबह जैसे जो मेन ब्रांच है दैट इज माय फादर्स मतलब वो नहीं वो आप समझ लें मैं उनकी ब्रांच पे नहीं जा रहा वो मेरी ब्रांचेस पे आते तो डिटेल्स तो अल्हम्दुलिल्लाह आई ट्राई टू मेक श्योर कि आई टेक केयर पहले व्हेन द बोथ ब्रांचेस वर ओपन तो आई हैड टू रन ये देखा है कि पेशेंस इज द की टू एवरीथिंग अब आई रेड इट समवेयर के इफ अ मैन अ पर्सन कैन मास्टर पेशेंस can master anything. Ooh. That's what I believe. Wow. So not only CEO, anyone who is doing any work, any kind of work, beshak aap wo jewelry ka kaam kar rahe ho, beshak aap kapde ka textile mein ho, aap construction mein ho, I would personally say ke patience bahut zaruri hai. Bahut zaruri. Kyunki because it takes a good time for a thorn to become rose. Thank you for saying this. Haan, toh aise hi keh raha hu ki ye patience ek hona chahiye aur dusra आई वुड से कि शॉर्ट साइटेड नहीं होना चाहिए वही बात कि लॉन्ग साइटेड के सी द आउटकम इन अ बिगर पिक्चर फॉरन फॉरन कुछ नहीं होता वो अगर फॉरन होता है तो हाँ अगर वो फॉरन ऐसे होता है तो फिर फॉरन ऐसे भी होता सो एवरी थिंग विद टाइम वही वाली बात कि आपने हाथ में एक थॉर्न पकड़ा हुआ बट यू सी अ रोज क्योंकि आपको पता है कि दिस इज गोइंग टू टर्न इन टू अ रोज You see, आपको पता है इट्स नाइट बट देर इज गोइंग टू बी डॉन देर इज गोइंग टू बी मॉर्निंग सो आई वुड पर्सनली से कि एक लॉन्ग साइटेड लॉन्ग टर्म के अंदर आपको अपना कोई भी बिजनेस हो उसना देखना चाहिए कि वॉट इज गोइंग टू बी माई आउटकम ऑफ इन अ बिगर पिक्चर दैट एंड दैट्स प्रीटी मच इट मैं बस कहता हूँ कि पेशेंस और एक अपना जो विजन जितना बड़ा आप रख सकें अपना कहीं मखदूद नहीं करना चाहिए कि इतना हो गया है यार आई एम हैप्पी जितना बड़ा अगेन वेल्थ इज समथिंग कि वो तो चलें ग्रो करती रहती है माय विजन आई मीन कि जितना ज़्यादा अपनी खुद भी पूरी ज़िंदगी मुझे लगता है आप लर्निंग प्रोसेस में होते हो हर बार नई चीज़ें सीखते हो नॉट ओनली बिजनेस नए लोगों को मिल के नई चीज़ें नया कल्चर आई गेट टू मीट पीपल आई लर्न न्यू थिंग्स तो मुझे ये लगता है कि अपना विजन नहीं रोकना चाहिए जितना आप इन्हांस जितना ज़्यादा ऑब्जर्व कर लें आप उतना करना चाहिए सो नाउ फॉर क्वेश्चंस हाउ डू यू हैंडल स्ट्रेस हारून आई आपकी उम्र में स्ट्रेस होना नहीं नहीं स्ट्रेस तो मगर आपका काम ज़रा स्ट्रेस मैं आपको बता रहा हूँ इट्स समथिंग आई गॉट टू नो वेरी लॉन्ग टाइम अगो आई कीप ऑन रीडिंग दैट व्हेन आई जब मैं पढ़ रहा होता हूँ इससे अस्तगफिरुल्लाह अज़ीम अब पता नहीं क्यों जब मैं ये सारा टाइम पढ़ रहा होता हूँ ना तो मुझे नहीं फील होता कि मुझे स्ट्रेस होता मतलब मुझे आज तक कभी स्ट्रेस फील नहीं हुआ ऐसा तो नहीं है दैट यू आर ब्रॉट अप बाय योर ग्रैंडपेरेंट्स आप दादा दादियों के साथ नो माय ग्रैंडफादर पास्ड अवे वेरी लॉन्ग टाइम अगो सो आई हैव नॉट बीन सीन द ग्रैंडपेरेंट्स बट आई हैव हैड अ वेरी नाइस चाइल्डहुड विद माय मदर्स एंड हर सिस्टर्स एंड दिस इज माय मदर आर सेवन सिस्टर्स yeah so when and she's the eldest so I was the first born in my nanka side okay to main ye keh sakta hu ki wo us side pe mujhe laadla upar sari khawateen aur sare bhai to main kabhi to log darte the ki itni auraton mein rehta hai to kafi feminine side pe na chala jaye but alhamdulillah I've been seeing tab se to very nice child how do you manage this work life balance अब आपको पता है कि आपने ऑफिस क्लोज करके बंद करके बीवी के साथ लंच पे या डिनर पे जाना है तो आपने जाना है आपने जाना है और साथ दो हीरे की अंगूठी एक इस पॉकेट में पॉकेट में हां नहीं उनको दिखा के फिर वापस आउटलेट पे रख देता हूं कि ये आपके लिए आपको दिखाने के लिए आपको डिजाइन दिखाना था अच्छे हैं चले आउटलेट पे जा रहे हैं तो या जब आपको पता है कि वंस यू हैव टू डू समथिंग आपको पता है कि आपने काम भी करना है और आपने ऑफकोर्स अपनी फैमिली को भी टाइम देना है तो वो तो आपने देना ही है
अब आप सिर्फ काम कर रहे हो या फिर सिर्फ फैमिली कर रहे हो तो वो भी नहीं ठीक ना. व्हाट इज योर आइडिया ऑफ हैप्पीनेस? सीइंग माय पीपल अराउंड मी एंड व्हेन दे आई वुड बी वेरी हैप्पी इफ समवन सीज मी एंड दे ग्रीट मी इन अ वेरी नाइस वे कि खुशी होती है तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी कि चलो यार आपको सुन के अच्छा ही लगता है ना मेरे बारे में कि आप जब भी आपका नाम कोई ले फॉर एग्जाम्पल समवन सेज माई नेम इन फ्रंट ऑफ एनी वन and they say kid puts a smile on your face so it will be it's a happiness for me. Your favorite actor? I haven't had too much movies very lastly lekin last jo main dekh raha tha to actor nahi keh sakta. I think Ranveer Singh jo hai wo bada artist aadmi hai. Artist to hai matlab wo kafi roles jo hai bade khoobsurati se kar leta hai. Actress wo bhi kafi der ho gayi kisi achhi actress ko nahi dekha. I used to read a lot of books. अभी तो चले एक तो काम में बिजी हूँ बिकॉज ऑफ द एक्टर्स एंड एवरीथिंग. Two books. ये बुक मुझे लगता है कि हर लड़का हर लड़की को पढ़नी चाहिए, लाजम पढ़नी चाहिए. एक तो मतलब मैंने ये पढ़ी थी, आई रेड देम लाइक वेरी लॉन्ग टाइम अगो. मैं एक गो के अंदर आप समझ लें कि दो दिन में गो खत्म कर देता हूँ. मैं आई रीड इन समर जब मेरे ऑफिस में काम स्लो होता है, द वर्क इज द फुटफॉल इज स्लो, सो आई स्टार्ट रीडिंग. ओके एंड रीडिंग गिव्स यू यस रीडिंग इज लग्जरी. इट इज रीडिंग पेपर मतलब मुझे लगता है कि बहुत मजा आता है पढ़ने में. एंड यू कैन नॉट गेट द फील बाय वाचिंग अ मूवी और बाय रीडिंग इवन ऑन मोबाइल. आई एम टेलिंग यू के जो आपने हैप्पीनेस का कहा है, आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ दिस सिटी लॉस एंजेलिस. तो उनका आई बीन देयर 2-3 times. तो एक बार मैं जब तीसरी बार गया विद माई फ्रेंड तो आई टुक अ बुक. तो ही सेड कि बुक क्यों लेके जा रहा है. मैं कह मुझे पता नहीं क्यों बड़ा दिल करता है वहाँ जाके. आई हैव लाइक अ कॉफ़ी और समथिंग एंड देन आई एम सिटिंग इन लॉस एंजलिस एंड आई एम रीडिंग अ बुक. वन बुक इज आफ्टर द प्रॉफिट. वेरी नाइस बुक. एक वो पढ़नी चाहिए और एक 40 रूल्स ऑफ लव बाय आलिफ शफक. एंड 40 रूल्स ऑफ लव जब मैंने वो पढ़ी थी वो तो मैंने आई थिंक कुछ आई रीड इट इन लाइक फ्यू आवर्स. मतलब आई वाज सिटिंग इन द ऑफिस आई स्टार्टेड रीडिंग एंड शम्स तब्रेज एंड एवरीथिंग एंड द रूमी. आई रीड इट ट्वाइस. आई स्टिल हैव इट इन माय काउंटर. व्हेन यू गेट टू द पॉइंट इज व्हेनेवर यू रीड इट यू गेट अ न्यू फील. इजंट इट लाइक दैट? आई रीड इट ट्वाइस एंड आई थॉट दैट लास्ट टाइम व्हेन आई रीड आई टुक इट इन सम अदर पॉइंट ऑफ व्यू. आप समझे जब मैंने पढ़ी थी तो मुझे मैं अक्सर कहता हूँ लोगों को कि वो बुक पढ़ के ना आपको मोहब्बत से मोहब्बत हो जाती है कि इट्स वेरी आई डोंट नो मेरे लिए तो बड़ी अच्छी बुक थी वो. आप मुझे समझ आई वो ग्लिटर और ग्लैमर ने आपको खराब क्यों लगी? After the Prophet, it's about religion है और वो आप जरूर पढ़ें, वो भी अच्छी है. और जो 40 rules of love है वो तो जितने मतलब people anyone get to meet male female clients जिसको भी अभी भी मेरा जो ऑफिस है बिल्कुल मेरे डेस्क के ड्रॉअर के अंदर पड़ी होती है. तो जब मुझे फील होता है कि यार अभी जरा द वर्क इज स्लो, द फुटफॉल इज लेस, आई डोंट हैव एनी मीटिंग्स, कोई इस तरह के मेरे कमिटमेंट्स नहीं है, तो मैं ऐसे निकाल के खोल के कोई ना कोई रूल पढ़ लेता हूँ उसका. और उसके 40 के 40 रूल्स एक अभी तो थोड़े भूल गए हुए. Whenever you read it, you find a new dimension of every rule. It's beautiful. You always can relate it to your life. Yes, it is. आप देखें कि कहाँ से वो relatable नहीं है हमारी life के साथ. वो जो उसके अंदर रूल उन्होंने बोला हुआ है आप एक बार अपनी लाइफ में लेके आए, इट्स बड़ा मजा आता है. मतलब जिस तरह उन्होंने सारा वो शम्स तब्रेज़ एंड ऑल द स्पिरिचुअलनेस दिखाई है रूमी एंड ऑल. ओ बिल्कुल बिल्कुल. नाउ वी विल बी गेटिंग इनटू अनदर कन्वर्सेशन. वो तो एक्साइटेड हो, लेकिन बड़ी अच्छी बुक है वो. अगर आपने नहीं पढ़ी तो आप लाजम पढ़ें. योर फेवरेट फूड? वी आर बट फैमिली.
सो वी वो खाने को भी हम सब कुछ खा लेते हैं, सब कुछ खा जाते हैं, सब्जियों के अलावा सब कुछ खा जाते हैं। अच्छा, सब्जियां नहीं खाते? सब्जियां नहीं खाता, आई डोंट नो, बचपन से कुछ मसला है कि सब्जियों को, वेजिटेबल्स से थोड़ा मसला, वरना उसके अलावा तो वेजिटेबल्स को थोड़ा है, वरना उसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी चीज नहीं है जो छोड़ते हैं, खाना तो सब कुछ आते हैं। डू यू नो द डिफरेंस बिटवीन मोहब्बत एंड इश्क? Because you reach, because you reach. That's why I asked. अब देखिए ये तो फिर बहुत बड़ा टॉपिक हो जाएगा। एक लाइन में, do you know the difference? Yes or no? Of course, everyone should know the difference, but I don't think I know it very clearly. Okay. क्योंकि मोहब्बत, वही बात मैंने आपसे कहा था, जब निकाह साइन किया था तो मोहब्बत हो गई थी। हाँ, और अब पता, तो अभी अभी उन्हीं के इश्क, पिछले, अभी इश्क में नहीं, पिछले 8 साल से उन्हीं के इश्क में मोहब्बत, नहीं मोहब्बत पे चल रहे हैं, इश्क जरा टाइम बाद। मैं कह रहा हूँ, मुझे लगता है कि मैं इश्क में चला गया, चले गया। ओके, तो मैं आपसे कह रहा हूँ की उस दिन मोहब्बत हुई थी जब साइन हुआ था, ठीक है, तब से 8 साल से उन्हीं के इश्क में, उन्हीं के इश्क में अलहमद। तो मैं आई होप की आए उन्हीं के इसी तरह सारा कुछ खत्म हो। तो Where do you see yourself 5 years down the road? Harun Sharif ko aap kahan dekhte? Not jeweler. I know. I hope to. I hope your personality. Aap apne aap ko. आप क्या करना चाहते हैं? मैं सिर्फ जो मैं बचपन से कर रहा हूँ, मैं समझ लें कि बचपन से आई हैव बीन टोल्ड बाय माय फादर कि तुम्हारा खाली एक काम है, तुम्हारा खाली एक, नहीं, व्हाट माय फादर टोल्ड मी, कि तुम्हारा खाली एक काम है, तुम्हारा काम है रिलैक्स करना। Yes, that's what he has told me. He has Aish told, karo. relax, karo, oh, enjoy, wow, karo. I love your dad. Even when I was coming in business, so he used to say, "Kahan tum kaam karne lagi ho?" Apne, because Emporium Mall timings were from 1 till 11 p.m. 1 p.m. to 11 p.m. मतलब वो ये चाहते हैं कि आप ऐश करें, और आप ये चाहते हैं कि आप काम करें। मैं चाहता था तो ही काम किया ना, वरना मतलब ही, वरना ही अभी भी कहते हैं, अभी भी कहते हैं कि यार मत करो इतना काम। हाँ, बिकॉज वी गो टू दुबई अ लॉट एंड देन बाकी ट्रैवलिंग पे, तो ही गोज लाइक रिलैक्स करो। अब मैं वही बात, 5 years तक, आई होप कि 5 years तक मैं रिलैक्स कर सकूँ। मैं ये चाह रहा हूँ कि हर उसी कहीं ना कहीं बैठा हूँ किसी ना किसी बीच पे विद माई वाइफ एंड विद अ गुड बुक इन माई हैंड। वो तो हो ही जाएगा, ये अभी भी होता है, ये अभी भी होता है, लेकिन ये आई गेट, व्हेन आई गेट टू गो आउट, सो आई गो आउट फॉर लाइक 3 days 4 days, देन यू हैव टू कम बैक, काम वापस काम पे आने के लिए, अल्लाह करे तो 5 साल में हो, वरना एवर सिंस आई हैव बीन टोल्ड सिंस चाइल्डहुड वन थिंग ओनली, तो मैं सिर्फ रिलैक्स कर। एनी अचीवमेंट यू आर रियली प्राउड ऑफ? आई डोंट थिंक आई हैव अचीव्ड एनीथिंग येट। Oh, wow. I don't think I've achieved anything yet. Once I'll achieve it, मैं आपको WhatsApp करूँगा कि now I'm proud. तो अभी तो नहीं मुझे लगता है कि ऐसा है। Any regret you have? अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो कोई नहीं है। कोई नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो I don't think कि कोई ऐसा regret है। हाँ जी। Any message of hope and optimism for the youth? Because I'm also the youth. मैं इतना बड़ा तो हूँ नहीं, ठीक है। So I hope कि वही वाली बात कि जितना भी जो भी हम करें, anyone जो जो जिस जिस काम में जो जो करे, Just give it like 100%. उसका ये नहीं है कि थोड़ी देर बाद, जो करना है उसी टाइम करना, उसी टाइम करना और बेस्ट करना। और अगर एक चीज़ कर ली है ना, उसको कभी भी छोड़ना नहीं है। ऑफ कोर्स देयर लॉसेस, ऑफ कोर्स देयर अप्स एंड डाउन्स, लेकिन स्ट्रांग रहना। मुझे ये लगता है कि एक चीज़ पकड़ लो तो उसी के ऊपर बस आपने ये ऑप्शन, अगर पहले दिन है कि चलो यार ये बिजनेस ना चला तो इसको बंद कर दूँगा, तो उसने कहाँ चलना, बस एक बार ओपन कर लिया ना वो, अब इसको चला के, मतलब आपने इसको स्ट्रांगली इसको बस पकड़े रख, दैट्स आई कैन से कि जस्ट व्हेन यू होल्ड समथिंग जस्ट कीप इट इन योर हैंड, लाइक डू नॉट गेट कंफ्यूज्ड। थैंक यू सो मच हारून, इट वाज प्लेजर होस्टिंग यू हियर एट कैफे खुदी। और आज मैंने अगेन आई हैव लर्न्ड अ लॉट फ्रॉम अ यंग सीईओ, हालांकि यहाँ पे बहुत सारे सीईओ आते हैं विद सो मच एक्सपीरियंस, बट समटाइम्स यू लर्न फ्रॉम अ वेरी यंग गाय एज वेल। और आज जो मैंने सबसे अच्छी चीज सीखी वो ये सीखी कि लाइक यू टोल्ड अस Your dad was always like, बच्चे तुम ऐश करो, but you was so determined कि नहीं मैंने काम करना है, मैंने काम करना है, मैंने काम करना है। So this was your passion. I don't know कि वो अल्लाह मियां ने आपके लिए कैसे passion रखा। बस ये पता था कि नहीं काम करना, मैंने काम करना है, अभी भी मैंने ऐशी नहीं करनी, मैंने relax नहीं करना। That's I guess the best part in you. Number two, that's very obvious from your personality is your humbleness. कि आप अल्लाह भी आपको हमेशा ऐसा ही रखे। वो कहते हैं ना, वो थोड़ा सा आ जाता है गर्दन नहीं, के पीछे, कुछ नहीं आता, थोड़ा थोड़ा सा सरिया, वो जब आता है ना तो वो गर्दन टूटती ही है, टूटती है, बहुत जोर से झटक जाती है।
सो दैट्स आल्सो वेरी ऑब्वियस, वो हमने आपसे सीखा. और वो कहते हैं ना कि अल्लाह मियां भी कहते हैं कि जमीन पे अकड़ा करके नहीं चलना चाहिए, क्योंकि जब जमीन के अंदर जाना है, अंदर भी जाना है हम सब. आप खुद सोचे, मैं तो हमेशा कहता हूँ कि मट्टी के बने फिर मट्टी होना है, मट्टी तो ये अकड़ कहाँ की. किताबों वाली बातें हैं, किताबों से पढ़ के की है ना, किताबों ने. तो दूसरी चीज जो मैंने आपसे सीखी वो हम्बलनेस, और तीसरी चीज जो मैंने आपसे सीखी दैट इज योर कस्टमर केयर. कि मतलब द वे यू ट्रीट योर कस्टमर इज द, दैट्स व्हाई हारून शुड. देखो ब्रांडिंग, यस इट डू प्लेज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल दैट कैन ब्रिंग अ कस्टमर टू योर आउटलेट, बट रिटेनिंग अ कस्टमर इज ओनली पॉसिबल बिकॉज हारून शरीफ इज स्टैंडिंग देयर, ही इज मेकिंग द एटमॉस्फेयर, द कस्टमर सर्विस इज देयर, जिसकी वजह से वो लोग पलट पलट के बार बार. आई ट्राई माई बेस्ट, लेकिन ये मैं जरूर कहता हूँ कि एनी वन वॉक्स इन टू माई आउटलेट, दे आर वॉकिंग इट टू मेक अ रिलेशन, दे नॉट जस्ट वॉकिंग इन के वो आए ज्वेलरी ले और मुझे प्रॉफिट हो. वो तो हो, आई मीन ठीक है, बट व्हेन यू वॉकिंग इनटू माय आउटलेट, यू वॉकिंग इनटू मेक अ रिलेशन, इंशाल्लाह इंशाल्लाह विद यू फॉर द रेस्ट ऑफ योर लाइफ. फोर्थ थिंग व्हिच आई हैव लर्नड फ्रॉम यू इज नॉट टू बी डिस्ट्रैक्टेड बाय द ग्लिटर ग्लैम एनीथिंग, बिकॉज द एज, द मनी, और अगेन द पर्सनैलिटी, वो ही वाली बात. ये सब हो के जो एक ऑब्वियस बात होती है वो ये होती है हारू, यू हैव फ्रेंड्स अराउंड और यू नो द सोसाइटी अराउंड. ये चीज बहुत ऑब्वियस होती है कि बच्चे, लड़के, बच्चियां वो डिस्ट्रैक्ट बहुत ज्यादा जल्दी हो जाते हैं, और उसका सबसे बुरा रिजल्ट ये होता है दैट्स द वेस्टेज ऑफ टाइम. ईमान और अल्लाह मियां वाली बातें बहुत सारे लोग जो नहीं मानते, बट वेस्टेज ऑफ टाइम मींस आप देखिए, आप अगर वो अपना वक्त उन चीजों में जाया कर लेते तो आपकी ये दो ब्रांचेस ना बनती, ऐसे काम ना होता, और ये सब कुछ ऐसे ना होता. सो थैंक यू सो मच हारून, थैंक यू फॉर हैविंग मी. और आपको देखते ही हमारी आंखें, आई एम रियली ऑनर्ड, द गोल्ड कॉइंस आर हियर. इंशाल्लाह मैं आपको भी आउटलेट पे जाके गोल्डन पिक्चर्स भेजता हूं, सो यू कैन सी द दोज इन रियल लाइफ आल्सो. सो इट वाज प्लेजर होस्टिंग यू हियर. थैंक यू सो मच फॉर, थैंक यू फॉर कमिंग ओवर. आई होप यू गाइस हैव एंजॉयड हारून स्टोरी. और द मैसेज आई वुड लाइक टू गिव यू इज, देखिए देयर आर लॉट्स ऑफ एंटरप्रेन्योर्स जिनके पास ये अपॉर्चुनिटी होती है कि वो बैठ के बहुत सारा रिलैक्स कर सकें और कम से कम अपनी पूरी जिंदगी अपने पेरेंट्स के पैसों पे, उनकी लेगेसी पे एंजॉय कर सकें. बट स्टिल दे डू एफर्ट, वो अपनी जिंदगियों को बहुत ज़्यादा काम में लगाते हैं, उस काम को मजीद बढ़ाते हैं. तो ऐसे नहीं होता कि एवरीबडी हु इज बॉर्न विद अ गोल्डन स्पून वो उस लग्जरी को इंजॉय करे, वो उस लग्जरी को मजीद आगे बढ़ाता है और उस काम से मजीद कई काम जनरेट करता. इंशाल्लाह. सो थैंक यू. सो आई होप यू गाइस लाइक द स्टोरी ऑफ हारून. इफ यू हैव एनी स्टोरी प्लीज टू कनेक्ट विद अस, वी वुड लाइक टू फीचर द स्टोरी इन दिस सेशन. थैंक यू सो मच.